हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग एजेंडा। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक सुपर हेल्दी ड्राई फ्रूट लोडेड रेसिपी। जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं ओट्स लड्डू। इसमें हमने शुगर का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। शुगर की जगह हमने यूज़ किया है गुड़ का, और घी भी हमने बहुत कम डाला है। तो डोंट वरी, अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो भी आप इसे आसानी से खा सकते हैं। और ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू हमारे बनके तैयार हैं, बिल्कुल हाथ लगाते ही टूटने वाले लड्डू। तो चलिए शुरू करते हैं बिल्कुल डिलीशियस ओट्स लड्डू रेसिपी। इसमें हमने 2 कटोरी ओट्स लिए हैं, बिल्कुल सिंपल है, विदाउट कोई फ्लेवर के। साथ में थोड़े से हमने डेट्स लिए हैं। मैंने बीज निकले हुए जो डेट्स हैं, खजूर है, वो लिए हैं। अगर आपके पास वो अवेलेबल ना हो तो आप उनके बीज निकाल के उनसे अलग कर लीजिएगा। साथ में मैंने थोड़े से लिए हैं काजू, बादाम और मुट्ठी भर किशमिश ली है। ये देखिए, मैंने इसमें ये जो सफोला ओट्स है वो यूज़ किए हैं। ये आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं। सबसे पहले हम पैन लेंगे और उसमें 2 टीस्पून घी डालेंगे और उसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। घी अच्छे से हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे ओट्स और उसे 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। ओट्स भूनते टाइम हमें गैस की जो फ्लेम है वो लो टू मीडियम रखनी है, वरना हमारे ओट्स हैं वो अच्छे से भून नहीं पाएंगे और जल जाएंगे। ये देखिए 4 से 5 मिनट हो गई है और हमारे ओट्स है जो भुन के तैयार हैं। तो चलिए इन्हें हम प्लेट में निकाल देते हैं और ठंडा होने देते हैं। उसके बाद में हम इसे ग्राइंड करेंगे। इतने हमारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं हम उन्हें छोटे छोटे कट कर लेते हैं। ये देखिए, हमने हमारी किशमिश जो काफ़ी बड़ी थी, हमने उसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। साथ में काजू बादाम है, उनके भी छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। डेट्स हैं वो काफ़ी बड़े बड़े थे तो हमने उसको छोटे पीसेस में कट कर लिया है। साथ में हमने लिया है गुड़। हमने 2 कटोरी ओट्स लिए थे, उसके हिसाब से हमने 1 कटोरी गुड़ लिया है। जितने ओट्स लिए हैं उसका आधा हम गुड़ लेंगे। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। हम पैन लेंगे, उसमें 2 टीस्पून हमने घी डाला है। सबसे पहले हम जो गुड़ है उसको मेल्ट करेंगे। ये देखिए हमारा घी पिघल चुका है। अब हम इसमें गुड़ डालेंगे और साथ ही में इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल, ताकि जो हमारा गुड़ है वो अच्छे से और जल्दी से मेल्ट हो जाए और तले में चिपके नहीं। ये देखिए हमारा गुड़ जो है वो मेल्ट हो गया है और इसी टाइम हम इसमें खजूर भी डाल देंगे ताकि वो सॉफ्ट हो जाए और लड्डू बनाते टाइम में वो अच्छे से उसमें मिल जाए। ये देखिए हमारे जो खजूर हैं वो भी थोड़े से नरम हो चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और ये देखिए हमारे जो ओट्स हैं वो ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और ये देखिए हमें बिल्कुल उसका आटे जैसा नहीं बनाना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। अब हम इसे मिक्स करेंगे। हमें गैस की फ्लेम है वो इस टाइम ऑफ कर देनी है। साथ में हम इसमें हमारे ड्राई फ्रूट्स, किशमिश, सारी चीज़ें हैं वो इसमें डाल देंगे और ये देखिए हमारा जो बैटर है वो गुड़ में अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे और उसके बाद में हम इसके लड्डू बनाएंगे। ये देखिए हमारा जो बैटर है वो थोड़ा ठंडा हो चुका है। चलिए अब हम इसके लड्डू बनाते हैं। लड्डू बनाने के लिए हम अपने हाथों पे थोड़ा सा घी लगाएंगे और थोड़ा सा बैटर लेंगे और उसके लड्डू बनाएंगे। ये देखिए हमने लड्डू बना लिए हैं। 2 कटोरी ओट्स में हमारे 11 लड्डू जो बनके तैयार हुए हैं। और ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बने हैं, हाथ लगाते ही टूटने वाले, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट लड्डू है। और हर तरफ से देखिए ड्राई फ्रूट्स ही नज़र आ रहे हैं, कहीं किशमिश कहीं खजूर, तो है ना बिल्कुल हेल्दी लड्डू। तो इस सर्दी में अगर आप गोंद के लड्डू नहीं खा पा रहे हैं इस डर के मारे कि हमारा वेट ना बढ़ जाए, तो आप ये सुपर हेल्दी ओट्स लड्डू ज़रूर बनाइए और ज़रूर खाइए। और मुझे कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। साथ में मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
ताकि मैं इसी तरह आपके लिए और भी डिलीशियस रेसिपी ला सकूं। मेरे चैनल को अपना प्यार और सपोर्ट देने के लिए धन्यवाद। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।